हे गाइस, आप सभी का एक नए वीडियो पे स्वागत है। तो टाइटल और थंबनेल से आप सभी को पता चल गया होगा कि आज का वीडियो किस टॉपिक पे है। बहुत दिनों से मेरे चैनल पे इस चीज़ का रिक्वेस्ट आ रहा था, लेकिन मैं वीडियो शेयर नहीं कर पा रही थी क्योंकि मेरा मेनली कुकिंग का चैनल है, आप सभी को पता है। तो कुकिंग से रिलेटेड जितने भी चीज़ होते हैं मेरी तो उसी पे वीडियो आती है। और आप लोगों के रिक्वेस्ट पे मैंने ब्लॉग भी शूट करना शुरू कर दिया है, लेकिन ये जो चैलेंज था, जो रिक्वेस्ट था, ये रह गया था। तो मैं नहीं चाहती कि मेरा कोई भी व्यूअर मुझसे नाराज़ रहे, तो मैं आप लोगों के लिए इस चैलेंज को भी आज मैंने एक्सेप्ट किया और इस पे आप लोगों के साथ मैं वीडियो शेयर कर रही हूँ। तो टाइटल से तो आप लोगों को पता चल ही गया है कि किस चीज़ पे आज का वीडियो होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। मे भी आप लोगों को पसंद आएगा। आई होप अगर पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और चैनल में है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तो चलिए आज के चैलेंज को शुरू करते हैं। तो ये रहा, इससे मैं अब जा रही हूँ अपना चैलेंज शुरू करने। तो देखिए क्या होता है, देखते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अभी तक तो कुछ नहीं हो रहा है। मैं क्या पता, मुझे लग रहा है ठीक आएगी भी कि नहीं। अभी तो कुछ नहीं हो रहा है, पता नहीं क्या होगा। पता नहीं क्या होगा, कुछ नहीं हो रहा है अब तक। मुझे लगता है नहीं होगा। तो चलिए एक बार फिर से कोशिश करते हैं, होती है कि नहीं स्नीज मुझे। चलिए इसका अप्लाई करते हैं। लगता है आज मुझे स्नीज नहीं आएगी। ठीक आ ही नहीं रही है, लगता है नहीं होगा। तो चलिए आज का वीडियो यही तक। अगर पसंद आई होगी तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर लीजिए ताकि मेरी सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप सबके पास पहुंच जाए, वो भी सबसे पहले। तो चलिए आज के वीडियो को यही एंड करते हैं।